हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको आयुर्वेद के पेशे से जो लोग हाँफने लगते हैं, हाँफने का मतलब होता है सांस फूलने लगता है और खांसी आने लगती है। ज़रा सा भी वो एक्सर्शन या फिजिकल वर्क करते हैं या थोड़ा सा भी चलते हैं। एक तो होता है नॉर्मल तरीके से कि बहुत लोग तेज़ी से दौड़ रहे हैं, वो तो हाँफने एक नॉर्मल होता है और ज़रा सी देर में ठीक हो जाता है। और एक लोग जो ज़्यादा बीमार होते हैं, क्रोनिक डिजीज़ हो चुकी होती है, पुरानी डिजीज़ हो चुकी होती है या फिर कुछ मेडिसिन खा खा कर उनके साइड इफ़ेक्ट इतने ज़्यादा आ चुके होते हैं बॉडी में कि लोग हाँफने लगते हैं। कभी कभी कुछ लोग बैठे बैठे हाँफने लगते हैं, कुछ लोग चलते हुए भी हाँफने लगते हैं, कुछ लोग ज़रा सा भी काम करेंगे तो हाँफने लगते हैं। तो उस चीज़ का ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। अब हाँफने के तो बहुत सारे रीज़न होते हैं कि किसी की बॉडी में कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है, हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम है, लंग्स की प्रॉब्लम है, या फिर उनके ब्लड डेफिशिएंसी है, या फिर किसी भी तरह का अगर उन्हें प्रॉब्लम हो रही है उसकी वजह से वो लोग हाँफने लगते हैं। हाँफने का मतलब होता है पेंटिंग। पेंटिंग इंग्लिश का वर्ड है जिसको कहते हैं हाँफना, यानी बहुत तेज़ी से सांस लेते हैं और कभी कभी सांस नहीं ले पाते और कभी कभी वो खांसते हैं और बहुत तेज़ी से कि बहुत ज़्यादा आवाज़ लगती सांस खींचते हैं। जैसे बहुत आपने सुना होगा, जो लोग थोड़ा सा भी चलते हैं या थोड़ा तेज़ चलेंगे या दौड़ेंगे तो जैसा हाँफते हैं फिर कुछ देर में नॉर्मल हो जाता है। कुछ लोग ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा देर तक नॉर्मल नहीं हो पाते हैं। तो उस चीज़ का मैं ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। इसको लगाने के लिए ज़रूरत होगी आपको डॉक्टर टेप की, पेपर टेप की, किसी भी मेडिकल सर्जिकल के शॉप से ले लीजिएगा। 1/2 इंची का टेप है, स्किन फ्रेंडली टेप है, कोई और सा टेप नहीं यूज़ करिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये स्किन फ्रेंडली होता है, इसी को यूज़ कर जाता है। अब देखिए ये बियर मैग्नेट होती है। ये बियर मैग्नेट एक तरफ से वाइट होती है और एक तरफ से येलो होती है। टोन सीडेड का काम करता है, प्लस माइनस एनर्जी होती है। नॉर्थ पोल साउथ पोल। ये बियर मैग्नेट ह्यूमन बॉडी के एक्यूप्रेशर पॉइंट के लिए ही बनाई गई है। इसमें पावर उतनी दी गई है जो ह्यूमन बॉडी के एक्यूप्रेशर पॉइंट के लिए यूज़ होती है। कोई और सी मैग्नेट नहीं यूज़ करिएगा। ठीक है फ्रेंड्स। अब जिनके पास बियर मैग्नेट नहीं है तो वो लोग मेथी दाना ले लीजिए। मेथी दाना हर घर में मिल जाता है, खाने वाला मेथी दाना है ये। और ये फेनुग्रीक सीड भी कहलाता है। ये मेथी दाना इसका नेचुरल होता है और नेचुरल मैग्नेट का काम भी करता है। और जिनके पास बियर मैग्नेट नहीं है वो लोग मेथी दाना यूज़ कर लीजिए। और अगर अरेंज कर सकते हैं बियर मैग्नेट तो अरेंज कर लीजिए, जब तक मेथी दाना लगा करके अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लीजिए पॉइंट को लगा करके। ठीक है, और ये पॉइंट लगाने के लिए यूज़ करे जाते हैं। अब देखिए पॉइंट जो मैं बताने जा रही हूँ TCM के, TCM जिन्होंने पढ़ी है वो लोग समझ जाएंगे। बाकी लोग लोकेशन देख करके पॉइंट लगा लीजिएगा। TCM बियर मैग्नेट का चार्ट ऑनलाइन गूगल सर्च करने पर आपको ईजिली मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स। अभी तो मैं हाँफने वाले जो लोग होते हैं उनका पॉइंट बताने जा रही हूँ। इसके साथ अगर आपकी रिपोर्ट पर कुछ भी प्रॉब्लम आई है, जैसे कोलेस्ट्रॉल की है या रेस्पिरेशन की है या हार्ट की है या किसी किडनी की रिलेटेड की, किडनी वाले भी हाँफते हैं, तो इन चीज़ के साथ में पॉइंट अलग से ऐड ऑन कर जाएंगे रिपोर्ट को डायग्नोस होने के बाद ही। ठीक है, पेशेंट और रिपोर्ट की डायग्नोस के बाद ही डिसाइड करा जाता है। तो अभी जो मैं पॉइंट बताने जा रही हूँ मेन उसकी जो आपकी प्रॉब्लम है हाँफना, उसको सॉल्व करने के लिए। ठीक है, ये पॉइंट आपके हाथों में आएंगे, बायलैटरल है। आप देखिए पॉइंट की शुरुआत देखिएगा। ये देखिएगा रिंग फिंगर की तरफ जो मिडिल फिंगर में पहला पॉइंट आता है, किडनी का फर्स्ट पॉइंट आता है। और इंडेक्स फिंगर का लीवर आता है, लीवर को हमें नहीं लेना है, किडनी का फर्स्ट पॉइंट लेना है, K1। ठीक है, अब ये जो मैं इंडेक्स फिंगर में थंब साइड पॉइंट आ जाता है, देखिएगा इस साइड में लंग्स की मेरिडियन चलती है, तो अपर जॉइंट से स्लाइटली मूव करेंगे मिडिल की तरफ, तो ये पॉइंट आ जाएगा LU7। लंग्स का 7 पॉइंट है, जॉइंट में 9 होता है, इससे एक बैक आई है 8, इससे एक बैक आई है, तो ये आपका LU7 मिल जाएगा। ठीक है, अब हमारे पास थंब में 2 पॉइंट आ जाते हैं। 2 पॉइंट हमारे देखिए थंब में जो सेंटर में ये है पॉइंट, अगर हम ये उठा वैसा देखेंगे, इसी से सेंटर में जो जॉइंट से देखेंगे, तो जॉइंट से जैसे ऊपर को मूव करेंगे तो ये पॉइंट आता है CV24। कंसेप्शन वेसल का 24 पॉइंट है। अब देखिए ये है TW23, ट्रिपल वार्म का 23। अब इसकी लोकेशन देखिएगा, ये जो सेंटर को उठा हुआ हिस्सा होता है, इसी से साइड में और इन साइड वाली लाइन, इन दोनों से थोड़ा सा हाफ जैसे चलेंगे तो ये पॉइंट आ जाता है। इसको नापिएगा जिसके लगा रहे हैं, तो जैसे आपकी इंडेक्स फिंगर है तो यहाँ पे रखिएगा, देखिएगा तो नेल के पास से और यहाँ तक के जैसे लोकेशन आ रहा है तो ये यहाँ पे कवर हो जाता है डिस्टेंस। ठीक है, एक उंगली का। तो ये TW23 CV24 बैक साइड हमारे आता है लोअर जॉइंट से थोड़ा नीचे, थंब से जो लोअर जॉइंट है इंडेक्स फिंगर की तरफ वाला है, जो हड्डी उठेगी इसी हड्डी से नीचे देखिए हड्डी नज़र आ रही है, इसी पे से रहता है ये।
तो ये पॉइंट अगर हम देखेंगे तो जिसके लगा रहे हैं उसकी 2 उंगली रखवा दीजिए इंडेक्स मिडिल, तो ये पॉइंट आ जाएगा UB23, यूरिन ब्लड का 23 पॉइंट है। ठीक है, एक पॉइंट हमारे इंडेक्स फिंगर में मिडिल फिंगर की तरफ ये आता है अपर जॉइंट, और जो नेल के पास वाला एरिया है इक्वल डिवाइड करेंगे तो SI3 स्मॉल इंटेस्टाइन का 3rd पॉइंट है। अब देखिएगा ये जो मिडिल फिंगर में हमारा पॉइंट आता है अपर जॉइंट से थोड़ा सा ऊंचे है, सेंटर में नहीं है, सेंटर और साइड की लोकेशन से बिल्कुल हाफ करेंगे तो वहाँ पे है, क्योंकि ये जो आती है यहाँ पे यूरिन ब्लडर की आती है रिंग फिंगर की तरफ, मगर ये पॉइंट स्लाइटली टर्न कर जाता है, तो UB62 है ये। ठीक है, ये UB62 है, UB61 इधर को आता है, 62 ये आ जाता है, देखिएगा ध्यान से। तो GB41 से ऊंचे ही है ये ध्यान रखिएगा, GB41 के पास टच नहीं कर रहा है, ये थोड़ा सा इधर साइड में है। तो ये पॉइंट हो गए सारे के सारे। सीडेड करने का तरीका ये रहेगा कि आपकी बियर में पेपर टेप में से येलो दिखनी चाहिए, इसका अपोजिट कलर वाइट है। अब मैं एक अप्लाई करके दिखा दे रही हूँ। ये देखिए मैंने अप्लाई कर दिया, ये सीडेड कर दिया है, सारे आप सीडेड कर दीजिएगा दोनों हाथों में। अब देखिए मैंने इस हाथ में कलर नहीं लगाया है, मार्क नहीं करा है, इस हाथ में आपको मैं इसी तरह अप्लाई करके दिखा रही हूँ लोकेशन के अकॉर्डिंग। और ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, जिनको कलर की नॉलेज है वही लोग कलर लगाइएगा, बाकी लोग कलर नहीं लगाइएगा। कलर मैंने आपको सिर्फ पॉइंट को लोकेशन करके दिखाया है, हर पॉइंट का अलग अलग कलर अलग अलग डिसीज़ के अकॉर्डिंग होता है। तो देखिए ये बियर मिनट से हिट कर जाती है, और मेथी दाना अगर लगाएंगे तो सारे पॉइंटों पर जब पहली बार लगाएंगे तो इस तरह से 5 बार प्रेशराइज करके छोड़ दीजिएगा। जब भी टाइम मिले तो इसे प्रेशराइज ज़रूर कर दीजिएगा। मेथी दाने को 12 से 14 घंटे लगा के रखिए, डेली लगाइए, क्योंकि ये प्रॉब्लम की थोड़ी पुरानी है तो इसको थोड़ा ठीक होने में टाइम भी लग सकता है, या किसी की बॉडी जल्दी भी एक्सेप्ट करती है तो जल्दी ठीक हो जाता है। कम से कम देख लीजिए जब तक ठीक होने का है, जब तक इसको लगा ही लीजिए, ये नेचुरल तरीके से आपकी प्रॉब्लम को ख़त्म कर देगा। ठीक है, और हाफ ना भी आपका ख़त्म हो चुका हो जाएगा। ये बहुत नेचुरल है। और पानी अच्छे से पीजिएगा, जो भी खाना खाइए मस्टर्ड ऑयल में खाइए, रिफाइंड ऑयल खाने से बचिए। पानी जो है खाने के साथ नहीं पिया जाता, ये ध्यान रखिएगा। और ज़रूरत से ज़्यादा चाय नहीं पीनी है, ज़रूरत से ज़्यादा नमकीन नहीं खाना है, ज़रूरत से ज़्यादा मीठा नहीं खाना है आर्टिफिशियल वाला, ज़रूरत से ज़्यादा कॉफ़ी नहीं पीनी है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, ताकि लोगों को पता चल जाए आयुर्वेदिक कैप्शन सभी तरह की डिजीज़ को ट्रीट करते हैं, क्यों करते हैं, कंट्रोल कर देते हैं, रूट कॉज को ठीक कर देते हैं, फ्यूचर में दोबारा प्रॉब्लम नहीं होती है। बस अपनी लाइफ स्टाइल को ठीक रखना होता है। और इस वीडियो को बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और लोगों को शेयर करना ना भूलिए, क्या पता अगर आपके ज़रिए किसको किस तरह के पॉइंट की रिक्वायरमेंट और आपको उसका आप उसका सॉल्यूशन दे देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू।